अपने देहरादून में एक ऐसी जगह जो कि काफ़ी ज़्यादा नेचर फ्रेंडली है और यहाँ पर आपको सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ द पाम ब्लिस रिज़ॉर्ट की। यहाँ पर आपको 1500 रुपए पर पर्सन में मिल जाएँगे लग्ज़री रूम्स जिसमें आपको इंक्लूड होगा ब्रेकफ़ास्ट, लंच प्लस डिनर। यहाँ का फूड सच में यार काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएँगे पहाड़ी स्टाइल में मड हाउस जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। बाकी शाम के टाइम आप यहाँ पर अपने दोस्तों के साथ बैठकर एंजॉय कर सकते हैं बॉनफायर। यहाँ पर ऑलवेज बॉनफायर होता है। बाकी ये 1500 रुपए पर पर्सन वाला ऑफर सिर्फ सितंबर तक ही अवेलेबल है। तो जल्दी से जल्दी यहाँ पर आ जाएं क्योंकि ये जगह वर्थ इट है।